फ्रेंड्स, आज मैं बड़ी एक्साइटिंग वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आया हूं क्योंकि आज मैं बनाने वाला हूं टाइपिंग टेस्ट एप्लीकेशन और वो भी चैट जीपीटी की मदद से। अगर आप लोगों को चैट जीपीटी का नहीं मालूम तो मैं आपको बताता चलूं कि चैट जीपीटी एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट है और जिन लोगों ने इसको यूज़ किया है वो अक्सर ये कहते हैं कि चैट जीपीटी एक ह्यूमन लाइक टेक्स्ट लिखने के काबिल है। चैट जीपीटी आपको सॉन्ग बना के दे सकता है, आपको पोएम बना के दे सकता है। चैट जीपीटी की मदद से आप एक ऐसे लिख सकते हैं, आप कंटेंट राइटिंग कर सकते हैं और इसके अलावा चैट जीपीटी आपको कोडिंग प्रोग्राम भी लिख कर दे सकता है। अगर आपकी एप्लीकेशन में कोई प्रॉब्लम है तो उसको भी सॉल्व कर सकता है। तो क्या चैट जीपीटी प्रेजेंट में इतना कैपेबल है कि वो प्रोग्रामर्स को रिप्लेस कर सके? तो ये क्वेश्चन हम चैट जीपीटी से पूछ लेते हैं। कैन चैट जीपीटी रिप्लेस प्रोग्रामर्स? ये क्वेश्चन चैट जीपीटी से ही पूछते हैं। यहाँ पर मैं इंटर करता हूँ तो ये चैट जीपीटी देखें, यहाँ पर मुझे इसका आंसर दे रहा है। तो यहाँ पर चैट जीपीटी कह रहा है कि ये एक पावरफुल लैंग्वेज मॉडल है बट ये कैपेबल नहीं है प्रोग्रामर को रिप्लेस करने के लिए। तो यानी ये मदद कर सकता है प्रोग्रामर्स की क्रिटिकल थिंकिंग में और प्रॉब्लम सॉल्विंग में। तो हम स्टार्ट करते हैं अपना टाइपिंग टेस्ट ऐप बनाना। लेकिन इससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि चैट जीपीटी है वो एक टुकड़ों टुकड़ों में हमें कोड देता है। ये प्रॉब्लम इस तरह सोल्व नहीं करेगा कि हम अगर क्वेश्चन पूछें तो वो उसका पूरा आंसर देगा, बल्कि हम छोटे छोटे क्वेश्चंस पूछ पूछ के टुकड़ों टुकड़ों में प्रॉब्लम्स को सोल्व करेंगे और इस तरीके से हम एप्लीकेशन बनाएंगे। मेरा मतलब ये है कि देखिए, चैट जीपीटी डेटा सेट जो इसके अंदर होता है, टोकन्स होते हैं, उसको प्रिडिक्ट करता है कि नेक्स्ट कौन सा जो है वो टोकन होगा। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्री ट्रेंड मॉडल है। तो हम अपना सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर हम इसको कहेंगे क्रिएट अ होम पेज फॉर टाइपिंग टेस्ट application and you must use HTML and CSS। मैं यहाँ पर HTML CSS एंड जावास्क्रिप्ट, ठीक है। मैं यहाँ पर इसको कह रहा हूँ एक होम पेज बनाए टाइपिंग टेस्ट एप्लीकेशन का और उसमें HTML और CSS जावास्क्रिप्ट ये मस्ट यूज़ करे। तो मैं यहाँ पर अगर मैं इंटर करता हूँ तो यहाँ पर ये बनाना स्टार्ट कर देगा। तो यहाँ पर देखें, चैट जीपीटी ने मुझे कोड कुछ दिया है, HTML का भी, CSS का भी और मुझे जावास्क्रिप्ट का भी कोड दिया है। तो इसको मैं यहाँ पर प्रैक्टिकली यूज़ करूँगा। लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ पर अब बता दूँ, देखिए कभी भी हम ये सेशन होता है, अगर हमने यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है तो ये क्वेश्चन जितने भी पूछे इसका ये सेशन इस वक्त चल रहा है। अगर हम न्यू चैट करेंगे तो एक नया चैट यूज़ होगा और एक नया सेशन होगा जिसके अंदर हम अलग चीज़ें पूछ सकते हैं। तो इस वक्त ये सेशन है, इसके अंदर ये HTML का मुझे कोड दिया है, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन दे रहा है। आई एम सॉरी, आई एम नॉट एबल टू क्रिएट अ फुल होम पेज। ये मुझे कह रहा है कि मैं फुल होम पेज तो नहीं बना सकता HTML से। हाउएवर आई कैन प्रोवाइड यू टू सम एग्जांपल कोड दैट यू कैन यूज अ स्टार्टिंग पॉइंट फॉर योर प्रोजेक्ट। अच्छा, ये स्टार्टिंग पॉइंट के लिए मुझे कुछ कोड दिया है। तो इसके अंदर क्या दिया है, मुझे यहाँ पर लिंक दिया है style.css का लिंक,
यानी स्टाइल डॉट सी एस एस का मुझे लिंक भी देना है और ये स्टाइल्स के नाम से। तो मैं यहाँ पर एक मैंने फोल्डर ओपन किया हुआ है, मैं इस फोल्डर के अंदर क्या करूँगा, इसको कॉपी करूँगा। ये इंडेक्स डॉट एच टी एम एल की फाइल है, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा ये इंडेक्स डॉट एच टी एम एल पर, और यहाँ पर मैं ये कोड जो है एच टी एम एल का, इसको यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। तो यहाँ पर स्टाइल्स डॉट सी एस एस मैंने इसके अंदर ये जो लिखा हुआ है, इसी नाम से मैं एक और फाइल बना दूंगा, स्टाइल्स डॉट सी एस एस, ठीक है। और दूसरी चीज़ मैं ये करूँगा कि जावास्क्रिप्ट का कोड भी उठाऊँगा और सी एस एस का भी। तो यहाँ पर हम नीचे आएंगे और ये शायद कोड सी एस एस का है, और हम यहाँ से इसको इसके अंदर पेस्ट कर देंगे, ठीक है। सॉरी, ये कॉपी नहीं हुआ, दोबारा से हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर हम इसको पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। अब जाएंगे जावास्क्रिप्ट को कॉपी करके पेस्ट करेंगे, यहाँ से हम आएंगे नीचे जावास्क्रिप्ट पे, और एक और चीज़ हम देखेंगे कि जावास्क्रिप्ट का जो लिंक हमें दिया है यहाँ पे स्क्रिप्ट डॉट जेएस के नाम से दिया है, तो हम स्क्रिप्ट डॉट जेएस की एक नई फाइल बनाएंगे। तो मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ पर मैं स्क्रिप्ट डॉट जेएस इस नाम से एक फ़ाइल बना दूंगा और इसको इसमें पेस्ट कर दूंगा। अब मैं इसको सेव करके मैं फाइल को रन करता हूँ, ओपन विद लाइव सर्वर ओपन करूँगा और इसको टेस्ट करेंगे कि ये किस तरह से बना हुआ है। तो देखें यहाँ मुझे टाइपिंग टेस्ट ऊपर हेडिंग नज़र आ रही है, वेलकम टू आवर टाइपिंग टेस्ट एप्लीकेशन, और यहाँ पर हम टेक्स्ट लिख सकते हैं। यहाँ पर मुझे WPM और एक्यूरेसी का कोई ऑप्शन नज़र नहीं आ रहा, तो मैं चैट जीपीटी से WPM और एक्यूरेसी का कोड मांगूंगा। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा कोड, सॉरी यहाँ पर मुझे लिखना है कोड ऑफ WPM एंड एक्यूरेसी, ठीक है। मैं यहाँ पर WPM और एक्यूरेसी का कोड मांग रहा हूँ। मुझे यहाँ पर वेरिएबल डिक्लेरेशन का कह रहा है और यहाँ पर मुझे एक बड़ा सा कोड दिया है। अगर मैं इस जावास्क्रिप्ट के कोड को उठाऊं और यहाँ पर पेस्ट करूं जावास्क्रिप्ट के जो पुराना रिज़ल्ट था, तो यहाँ पर मैं दोबारा से इसको कट करके पेस्ट कर देता हूँ। अब अगर मैं चेक करूँ तो मुझे जो रिज़ल्ट देगा वो क्या देगा, वो ज़रा चेक करना चाहता हूँ। तो मुझे यहाँ पर कोड नहीं मिला, मैं यहाँ पर दोबारा से जाता हूँ और मैं लिखूँगा आई वॉन्ट WPM एंड एक्यूरेसी इन ऐप। तो यहाँ मुझे कुछ कोड मिला है। अगर मैं यहाँ पर ऊपर जाता हूँ तो यहाँ HTML का मुझे कोड दे रहा है, तो मैं इसको क्या करता हूँ, कॉपी करता हूँ और यहाँ पर आते हैं HTML में, और यहाँ पे जो ID रिज़ल्ट है इसके अंदर हम इसको पेस्ट कर देंगे। तो ID रिज़ल्ट ये हमने डीप पहले से ही लिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको कट कर देंगे, ठीक है। ये जो हमने डीप लिया है, ऑलरेडी हमारे पास डीप मौजूद था आईडी का। अब अगर हम कोड को चेक करें तो ये तो हमें नज़र आएगा WPM और एक्यूरेसी, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पर कुछ लिखें, यहाँ पे WPM और एक्यूरेसी का कोड तो काम नहीं कर रहा। उसकी वजह ये है कि हमने यहाँ पर से और कोड नहीं लिया। तो अगर हम यहाँ नीचे आए, यहाँ मुझे जावास्क्रिप्ट का कोड दे रहा है,
मैं अगर ऊपर जाऊं, नीचे आता हूं थोड़ा सा, जावास्क्रिप्ट कोड यहाँ पर मुझे दे रहा है और कह रहा है कि ये कोड आप ऐड करें। तो मैं क्या करूँगा, कॉपी करूँगा इसको और यहाँ जावास्क्रिप्ट के मैं आऊँगा और यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे इसको। जब पेस्ट करेंगे तो शायद काम करे। उसके बाद अगर हम कुछ लिखते हैं स्टार्ट टेस्ट एंड टेस्ट, तो मुझे यहाँ पर फिर भी कोड काम करता हुआ नज़र नहीं आ रहा। मुझे करना ये है कि ये जो कोड है इसको मुझे कट करना है यहाँ से, और ये जो एंड टेस्ट है इसमें यहाँ पर जो हमने एंड टेस्ट देखा है ये यहाँ पे इसको पेस्ट कर देना है। ये यहाँ पर हमने इसको पेस्ट कर देना है। अब अगर हम चेक करेंगे तो शायद काम करे। तो अब मैं पहले तो स्टार्ट टेस्ट पे मैं क्लिक करूँगा, उसके बाद सबमिट का यहाँ पर मुझे बटन नहीं मिल रहा। सबमिट के बटन के लिए मैं क्या करूँगा, चैट जीपीटी पर जाऊँगा और मैं यहाँ पर लिखूँगा आई नीड सबमिट बटन फॉर रिजल्ट। ठीक है, मैं यहाँ पर आई नीड सबमिट बटन फॉर रिजल्ट लिख दूँगा। तो यहाँ देखिए इसने जो है मुझे कुछ कोड दिया है। मुझे HTML का कोड भी दिया है और साथ ही साथ जावास्क्रिप्ट का कोड भी दिया है। तो यहाँ अगर हम देखें तो हमें यहाँ पर सबमिट रिज़ल्ट के नाम से एक फंक्शन क्रिएट करना होगा, और मुझे यहाँ पे कह रहा है कि एक और चीज़ भी करनी है, यानी HTML जो है वो भी, उसमें भी कुछ चेंजिंग करनी है सबमिट रिज़ल्ट, और यहाँ पे HTML के फॉर्म में भी कुछ चेंज करना है। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, जो फॉर्म है उसमें चेंजिंग करते हैं। तो मैं यहाँ पर HTML पर आऊँगा और ये जो फॉर्म है इसको मैं क्या करूँगा, यहाँ से इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पेस्ट कर देंगे जो फॉर्म हमने लिया है। और दूसरा काम ये करेंगे कि जो जावास्क्रिप्ट मुझे दी गई है हम उसको भी कॉपी कर लेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, नीचे आते हैं और यहाँ पर सबमिट रिज़ल्ट के नाम से जावास्क्रिप्ट का एक फंक्शन ये हमें दे रहा है। अगर हम चेक करेंगे तो यहाँ पर हमें जावास्क्रिप्ट का फंक्शन मिलता है या नहीं। तो कैलकुलेट एक्यूरेसी स्टार्ट टेस्ट ये हमें यहाँ पर मौजूद नहीं है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद अगर हम चेक करें तो हमें यहाँ पे देखें स्टार्ट टेस्ट के नाम से मिल रहा है, और अगर हम यहाँ पर लिखें और एंड टेस्ट करेंगे तो देखें हमें यहाँ पर एक्यूरेसी नज़र आ रही है। हमें ये बता रहा है एक्यूरेसी नैन बता रहा है। और सबमिट रिज़ल्ट अगर हम करेंगे तो यहाँ पर हमें एक पॉपअप मैसेज भी दे रहा है सबमिट करने के बाद। तो हमें इसकी ज़रूरत हाल फिलहाल नहीं है। हम लिखते हैं हेलो वर्ल्ड, ठीक है, हाउ आर यू, ठीक है। तो मैं अगर एंड टेस्ट करूँगा तो मुझे यहाँ पर वर्ड्स पर मिनट बता रहा है और एक्यूरेसी जो है वो 100 बता रहा है। लेकिन यहाँ पर मुझे एक पैराग्राफ भी मिलना चाहिए जिसको मैं टाइप कर सकूँ। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर चैट जीपीटी को कहूँगा कि मुझे पैराग्राफ भी चाहिए। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ आई वांट पैराग्राफ फॉर टाइपिंग और मैं इंटर करता हूँ तो ये मुझे पैराग्राफ जनरेट करके देगा। तो मुझे चैट जीपीटी ये कह रहा है कि ये पी के एलिमेंट नाम से आपने एक
पी एलिमेंट बनाना है फॉर्म में और इसके अंदर आपने कोई पैराग्राफ डालना है। तो मैं यहाँ पर पी एलिमेंट अगर देखूँ index.html में, तो यहाँ पर फॉर्म के अंदर मुझे पी एलिमेंट नज़र नहीं आ रहा, तो मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद अगर मैं सेव करूँ तो यहाँ पर मुझे ये नज़र आ जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन एक चीज़ है कि ये मुझे बड़ा चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, डमी टेक्स्ट उठाऊँगा ऑनलाइन, मैं यहाँ पर लिखूँगा लोरिम इप्सम, ठीक है। और मैं यहाँ ऑनलाइन चेक करूँ तो लिप्सम जनरेटर, ये फर्स्ट वेबसाइट मुझे नज़र आ रही है, मैं यहाँ से टेक्स्ट उठाऊँ तो ये पैराग्राफ मुझे नज़र आ रहा है। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ से कॉपी करके मैं क्या करूँगा, यहाँ आके मैं इसको यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। मैंने इसको यहाँ पेस्ट कर दिया। इसको यहाँ पर सेव करके मैं अगर वापस जाता हूँ, मैं इसको यहाँ से क्लोज कर देता हूँ, तो देखें मुझे यहाँ पर पैराग्राफ नज़र आ रहा है। मैं क्या करूँगा, ये स्टार्ट टेस्ट, इस पर क्लिक करूँगा और मैं लोरिम इप्सम इज सिंपली, ठीक है, डमी टेक्स्ट, ठीक है। अब अगर मैं स्टार्ट टेस्ट पर क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो रही है। देखिए स्टार्ट टेस्ट पर मैं अगर क्लिक करूँ तो मुझे ये क्लियर होना चाहिए। तो क्लियर क्या, टेक्स्ट एरिया मुझे क्लियर होना चाहिए। तो यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो टेक्स्ट एरिया, टेक्स्ट इनपुट, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं चैट जीपीटी को कहूँगा कि जब मैं स्टार्ट टेस्ट पर क्लिक करूँ तो मुझे जो है टेक्स्ट इनपुट जो है वो एम्प्टी होना चाहिए। अब मैं यहाँ पर व्हेन आई क्लिक द स्टार्ट टेस्ट बटन, ठीक है, और मैं यहाँ पे आगे लिख देता हूँ टेस्ट इनपुट शुड बी एम्प्टी, ठीक है। मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो ये कोड जनरेट कर रहा है। तो यहाँ चैट जीपीटी मुझे कह रहा है कि स्टार्ट टेस्ट का जो फंक्शन है इसके अंदर आपने इनर एचटीएमएल को एम्प्टी करना है। तो मैं यहाँ पर जावास्क्रिप्ट के अंदर जाता हूँ और स्टार्ट टेस्ट का जो फंक्शन है इसके अंदर मैं ये कोड डाल दूँगा, ठीक है। मैं यहाँ पर नीचे डाल देता हूँ, मैं यहाँ इसको पेस्ट कर दूँगा। अब अगर मैं जाता हूँ अपनी एप्लीकेशन पे तो मैं अगर अब लिखूँ हेल्प, मैं ऊपर वाला ही कोड लिखता हूँ, एप्सम इज सिंपली, ठीक है। मैं यहाँ पर कुछ कोड लिखा, मैंने स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक किया तो देखें यहाँ पर एम्प्टी हो गया। यहाँ तक तो बड़ा ज़बरदस्त चल रहा है। और इस वक्त मैं एक्यूरेसी और WPM के बारे में तो मुझे नहीं पता कि ये बिल्कुल करेक्ट मुझे वर्ड पर मिनट दे रहा है और एक्यूरेसी करेक्ट दे रहा है। लेकिन एक और चीज़ भी है, तो मुझे टाइमर चाहिए, टाइमर में 1 मिनट का चाहता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, एक और चीज़ जो है वो चैट जीपीटी से पूछूंगा, बल्कि मैं कहूँगा शो द 1 मिनट टाइमर, ठीक है। मैंने यहाँ पर टाइमर का इससे पूछा है और ये मुझे जनरेट करके दे रहा है। चैट जीपीटी ने मुझे यहाँ पर HTML का कोड भी दिया है, इसको मुझे कॉपी करना है। और अगर मैं यहाँ पर आऊँ फॉर्म के अंदर, मुझे क्या करना है, यहाँ पर मुझे इसको
पेस्ट करना है, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि मैं अगर ऊपर जाऊं तो मुझे अच्छा खासा कोड दिया है चैट जीपीटी ने, और मैं इस कोड को अगर चेक करूं तो मुझे यहाँ पर, तो यहाँ देखें मुझे एक वेरिएबल डिफाइन करना है जावास्क्रिप्ट के अंदर। तो मैं क्या करता हूँ, स्टार्ट टेस्ट के ऊपर इस वेरिएबल को डिफाइन कर देता हूँ। तो स्टार्ट टेस्ट का जो फंक्शन है इसके ऊपर मैंने यहाँ पे वेरिएबल लिखा। दूसरी चीज़ ये है कि मुझे यहाँ से टाइमर उठाना होगा, शायद ये टाइमर को यहाँ डिफाइन करना होगा। मैं अगर स्टार्ट टेस्ट में जाऊँ तो यहाँ पर मुझे इसको नीचे लिखना पड़ेगा, मैं इसको यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। दूसरी चीज़ मुझे ये करनी है, डिस्प्ले टाइमर का एक फंक्शन मुझे बनाना है। तो मैं इस कोड को, डिस्प्ले टाइमर का जो फंक्शन है इसको मैं कॉपी करता हूँ और मैं क्या करूँगा, डिस्प्ले टाइमर काम मुझे देना है तो स्टार्ट टेस्ट का जो फंक्शन है इसके नीचे दे देता हूँ मैं इसको, और यहाँ पर दे देता हूँ जिस तरह ये कोड लिखा हुआ है उसी तरह दे देता हूँ। अब अगर मैं चेक करूँगा तो मुझे क्या रिज़ल्ट मिलता है। दूसरी चीज़ ये है, मैं एंड टेस्ट को भी अगर देख लूँ तो मैं एंड टेस्ट में जाता हूँ तो एंड टेस्ट के अंदर क्या लिखा हुआ है, क्लियर टाइमर मुझे यहाँ डिफाइन करना होगा। मैं यहाँ क्या करता हूँ, एंड टेस्ट पर आता हूँ और मैं यहाँ पर ऊपर ये कोड देता हूँ, क्लियर इंटरवल टाइमर, ठीक है। अब मैं अगर चेक करूँ अपने कोड को तो मैं स्टार्ट टेस्ट करता हूँ और तो यहाँ मुझे स्टार्ट टेस्ट पे देखें, यहाँ पे टाइमर स्टार्ट हो गया, मुझे यहाँ नज़र आ रहा है। मैं क्या करूँगा, लोरेम इप्सन ये लिखूँगा और मैं एंड टेस्ट करूँगा तो देखिए अब टाइमर क्लोज नहीं हो रहा। तो मैं अगर सबमिट रिज़ल्ट पे करूँ, ओके करूँ, एक दफ़ा और चेक कर लेते हैं हम, लोरेम इप्सन, ठीक है। ये मुझे बल्कि ऐसा करना है, स्टार्ट टेस्ट करता हूँ उसके बाद करता हूँ यहाँ पे ये टाइमर देखें स्टार्ट हो गया। मैंने स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक किया और टाइमर स्टार्ट हो गया। तो यहाँ पर मैं अगर एंड टेस्ट करूँ तो टाइमर स्टॉप हो गया और यहाँ पर मुझे एक्यूरेसी बता रहा है और वर्ड्स पर मिनट बता रहा है, तो एक्यूरेसी 9 बता रहा है। तो ये कुछ खामी है इसके अंदर, थोड़ा बहुत और इम्प्रूव करना पड़ेगा। और इसको इम्प्रूव करने के लिए हमें दोबारा से चैट जीपीटी के पास जाके हमें लिखना पड़ेगा कि इम्प्रूव द एक्यूरेसी, लिखूँगा इम्प्रूव द एक्यूरेसी। तो ये कोड जनरेट करके दे रहा है मुझे। यहाँ पर मुझे देखे चैट जीपीटी कह रहा है कि यूज़र के रिस्पॉन्स से हम एक्यूरेसी को इम्प्रूव कर सकते हैं। शायद मैंने क्वेश्चन सही नहीं पूछा और ये हो सकता है कि ये सही हो। तो ये छोटी सी एप्लीकेशन हमने चैट जीपीटी पर टाइपिंग टेस्ट एप्लीकेशन बनाई है। इसको हम और भी इम्प्रूव कर सकते थे चैट जीपीटी की मदद से, लेकिन इसके लिए एक प्रोग्रामर की भी ज़रूरत है कि वो इस चीज़ को देख सके, उसको प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए उससे राइट क्वेश्चन पूछ सके। ऐसा नहीं है कि हम चैट जीपीटी से क्वेश्चन पूछे और वो पूरी एप्लीकेशन हमें बना के दे दे। और एक ये चीज़ भी है कि चैट जीपीटी जो हमें कोड दे रहा है उसको भी देखना पड़ेगा कि वो कोड हमें राइट दे भी रहा है या नहीं, क्योंकि जहाँ से चैट जीपीटी डेटा उठाता है वो उसमें मिस्टेक भी कर सकता है कि वो आया राइट डेटा उठा रहा है या रॉन्ग डेटा उठा रहा है। दूसरी बात यह है कि फ्यूचर में इसको और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, चैट जीपीटी और इम्प्रूव होगा और इसमें मज़ीद बेहतरी आएगी। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग, फिर मिलते हैं।